अरे भैया जी, ये कौन सी गाड़ी ले लिए? टोयोटा वेलफायर। काफी लंबी और भौकाली है, थोड़ा बता दीजिए इसके सिस्टम के बारे में। अपने आप में चलता फिरता कमरा है ये। टीवी, कूलर, फ्रिज सब कुछ है। सिर्फ वॉशिंग मशीन नहीं है, क्योंकि वॉशिंग हम खुद अपने हाथों से करते हैं और निचोड़ते फिर अंदर ले जाते इतने में तो 3 फॉर्च्यूनर आ जाती भैया जी। जेकरे लगे 30 की फॉर्च्यूनर रहा थे वही सब गाड़ी लेते। ज्यादा बकैती ना पेलो वरना वॉशिंग शुरू हो जाएगी। जा रहे हैं। जलवा है भैया जी, आपका जलवा है पूरा। मैप ते सीधी कॉल लगनी नी, नंबर या टैप ते जे करना